तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि अगर आपके भी आईफोन के अंदर आवाज़ बहुत कम आती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी से कॉल पे बात कर रहे हो या कहाँ पर भी आप कुछ वॉल्यूम में म्यूजिक कुछ भी सुन रहे हो, आप कुछ ना वॉल्यूम के अंदर आवाज़ सुनाई नहीं देती है। बहुत ही थोड़ा बहुत ही धीरे धीरे सुनाई देती है, या बहुत से फ़ोनों के अंदर सुनाई नहीं देती, बहुत कम ही आना शुरू हो जाती है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, अगर आपका भी जो आईफोन है उसके अंदर अपना जो भी है आवाज़ बहुत कम सुनाई दे रहा है, तो आपको पता नहीं है इसके लिए सेटिंग क्या किया जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको 2 से 4 से 5 मतलब 3 से 4 सेटिंग बताने वाला हूँ दोस्तों। अगर आपका भी फ़ोन इससे सही होता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना पड़ेगा दोस्तों। आपको मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर करना कुछ भी नहीं है। अपने फ़ोन के अंदर जो सेटिंग होता है, सेटिंग का एप्लीकेशन, इसको ओपन कर लेना है दोस्तों, और यहाँ पे थोड़ा नीचे करना है। नीचे आपके सामने साउंड एंड हैप्पीनेस इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जो वॉल्यूम का दिख रहा है, आपका यहाँ पर बहुत ही थोड़ा हो गया है, तो सिंपली इसको फुल कर देना है दोस्तों। सिंपली आपको यहाँ पर इसको फुल कर देना है। फुल कर देने के बाद यहाँ से बैक कर देना है। यहाँ पर और थोड़ा नीचे आ जाना है। नीचे आपको यहाँ पर फेस आईडी एंड पासकोड का ऑप्शन जो करेगा दोस्तों। सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अपना जो भी फ़ोन का पासकोड होता है इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, और थोड़ा यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके सामने एक ये जो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपके सामने यहाँ पर जो इस नाम का फीचर दिख रहा है, तो आपको फ़ोन के अंदर ये ऑन होगा। सिंपली इसको ऑफ कर देना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के अंदर भी वाला ऑप्शन ऑन है, सबसे इसको ऑफ कर देना है। इसके बाद यहाँ से बैक कर देना है दोस्तों। बैक कर देने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर करना कुछ भी नहीं है। अगर आपके भी आईफोन में कोई अपडेट वगैरह आया होता है, तो सबसे पहले इसको अपडेट कर देना है। आपको अपडेट करने के लिए जनरल पे जाना है, यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट पे चले जाना है, और यहाँ से आप इजीली अपडेट कर सकते हो। कोई अपडेट आया है तो उसके बाद भी आपका आवाज़ सही नहीं होता है, तो सिंपली अपने फ़ोन के ऊपर रीसेट कर देना है दोस्तों। रीसेट कर देने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। अपने आईफोन को एक बार रीस्टार्ट कर देने का, उसके बाद भी अपने फ़ोन के अंदर जो है आवाज़ का प्रॉब्लम चलता है दोस्तों, तो समझ लेना कि आपका जो भी है फ़ोन के अंदर कुछ दिक्कतें चल रही है। तो अपना जो स्पीकर है उसके अंदर कुछ ख़राबी हो गई है। जो आपका जो होता है आईफोन के यहाँ पर होता है आईफोन स्टोर, यहाँ पर आपको दिखा देना है। सर्विस सेंटर में जाके अपने फ़ोन को दिखा देना है, अपने आईफोन को। इससे आपका जो भी आपका प्रॉब्लम सही हो जाता है दोस्तों सिंपली। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक, और चैनल पे भी नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना दोस्तों।